वालेकुम डियर फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हमारे पास एक MSI का गेमिंग सीरीज़ का लैपटॉप आया है। इसमें इशू ये है कि ये विंडोज़ इंस्टॉल नहीं कर रहा प्रॉपर। गेटिंग रेडी पे आके ये लैपटॉप ऑफ हो जाता है। तो सबसे पहले हम इसकी सर्विस करेंगे, क्योंकि अक्सर जो लैपटॉप बंद होते हैं उनका प्रॉब्लम सर्विस रिलेटेड ही होता है, क्योंकि ओवर हीटिंग की वजह से बंद हो रहे होते हैं। तो अब आपको वीडियो में दिखाते हैं। सबसे पहले इसकी सर्विस करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं सर्विस के बाद। जी, तो ये आपको ओपन करके भी दिखा देते हैं। और ये कोरा i7 की 9th जनरेशन है। ठीक है, इसमें NVIDIA GeForce RTX सीरीज़ का ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है। इसमें RGB कलर्स में इसका कीबोर्ड लाइट्स भी आती हैं। इनको आप अपनी मर्ज़ी से सेट भी कर सकते हैं। और सबसे एक बेहतरीन ऑप्शन जो है इसके कैमरे के उन्होंने दिया है, इसकी भी आप देख सकते हैं। आप FN से इस कैमरे को यहाँ से भी ऑफ़ कर सकते हैं और ऑन भी कर सकते हैं। बहुत ही माशाल्लाह से प्यारी बुक है। और इसको ओपन करते हैं और सर्विस करते हैं। उसके बाद इसको चेक करते हैं कि ये जो इसमें इशू आ रहा है वो सॉल्व होता है कि नहीं। तो एक दफ़ा दोबारा से आपको मॉडल दिखा देता हूँ। इसके नीचे कवर दिखा देता हूँ। बहुत प्यारी माशाल्लाह से इसकी लुक है। साइडों से भी 3.0 USB पोर्ट्स, हेडफोन पोर्ट्स, लैन पोर्ट्स। बैक पे ये एग्जॉस्ट की जगह दी गई है। इस साइड पे ये Type-C पोर्ट, USB D पोर्ट, HDMI, ये चार्जर। और बेहतरीन किस्म की बुक है। शेप वाइज बहुत प्यारी माशाल्लाह बुक है। बस इसको ठीक करते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम निकली है। तो सबसे पहले हम इसकी सर्विस करेंगे। तो आइए वीडियो देखते हैं सर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका ये हीट सिंक काफ़ी डस्टी हुआ है। ठीक है, आपको करीब करके भी दिखा देता हूँ। बिल्कुल ये डस्ट हुआ है और इसका रीज़न भी यही हो सकता है शट डाउन होने का। तो हम इसको फ़ैन को, हीट सिंक को ओपन कर लेते हैं, उनको क्लीन करते हैं और कूलिंग पेस्ट इसमें न्यू ऐड करेंगे और इसको दोबारा से फिट करके चेक करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने इसको ओपन कर लिया इसके फ़ैन को। तो ये जो इसका देखें कंप्लीट ये डस्ट की वजह से बंद हुआ, जिसकी वजह से ये लैपटॉप विंडोज़ इंस्टॉल नहीं कर रहा और ये शट डाउन हो जाता है। इसका मेन रीज़न यहाँ पे होता है ये डस्ट की वजह से। जो इसका ये एग्जॉस्ट की जगह होती है सारी बंद हो जाती है। तो अभी हम इसको क्लीन करेंगे और इसको रीपैक करके विंडोज़ न्यू इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने इसको कंप्लीट संभल कर लिया। अब हम इसको इंस्टॉलेशन पे लगाते हैं और चेक करते हैं। इसके स्क्रूज़ हम नहीं लगाएंगे, कवर को जस्ट ऊपर रख के इसको लगाते हैं और आपको विंडो इंस्टॉल करने के बाद दिखाते हैं कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। डियर फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कंप्लीट इंस्टॉलेशन इसमें हो चुकी है और इसमें कोई शट डाउन वाला प्रॉब्लम नहीं आया। तो हम अब इसके स्क्रूज़ को लगा लेते हैं और आपको लाइट कम करके दिखाते हैं कि इसमें माशाल्लाह से बहुत प्यारा बैक RGB कीबोर्ड भी लगा हुआ है। तो आप देख सकते हैं इसमें ये बहुत ही प्यारा कलर्स में ये RGB कीबोर्ड के साथ है, क्योंकि हमारे पास तो यहाँ लाइट तेज़ थी जिसकी वजह से कीबोर्ड आपको लाइटिंग नज़र नहीं आ रही थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।